मिट्टी को उपजाऊ बनाए रखने तथा फसल के उत्पादन को बढ़ाने में जैविक उर्वरक की अहम भूमिका है। जैविक उर्वरक में ह्यूमिक एसिड शीर्ष पर है। ह्यूमिक एसिड का नाम सुनते ही ऐसा लगता है जैसे यह कोई केमिकल या एसिड होगा जो हमारी फसल को नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन ये जैविक है। ह्यूमिक एसिड खदान से उत्पन्न एक बहुपयोगी खनिज है। इसे सामान्य भाषा में मिट्टी का कंडीशनर कहा जा सकता है, जो कि बंजर भूमि भी उपजाऊ बनाता है। मिट्टी की संरचना को सुधार कर उसे नया जीवन दान देता है। अस्क्लेपियस पेश करते हैं ह्यूमिक और फल्विक युक्त इको हरियाली with 3H and 2F फॉर्मूला। फसल का उत्पादन बढ़ाने के लिए हम जो फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स अपने खेतों में डालते हैं, उसका केवल 25 से 30% ही पौधे मिट्टी से प्राप्त कर पाते हैं। शेष मिट्टी में ही रह जाता है। कुछ वातावरण द्वारा अवशोषित हो जाता है या पानी के साथ बह जाता है। इको हरियाली मिट्टी में उपस्थित अघुलनशील फर्टिलाइजर को घोलकर पौधों को उपलब्ध कराता है। इको हरियाली का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार करना, उसे बुरबुरा बनाना और उसके पीएच को संतुलित करना, जिससे पौधों की जड़ों का विकास बहुत तेजी से होता है। पौधों की जड़ों का विकास होने से मिट्टी में उपस्थित मिनरल्स और विटामिन्स पौधे के लिए उपलब्ध हो जाता है, जिससे पौधा स्थिर रहता है। इको हरियाली प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बहुत तेज कर देता है, जिससे पौधे की पत्तियों में हरापन आता है। ये पौधों की शाखाओं में भी वृद्धि करता है। इको हरियाली पौधों के फूलों की संख्या को बढ़ाता है, जिससे फसल की उपज में 25 से 30% की वृद्धि होती है। यह फलों के साइज को भी बढ़ाता है। इको हरियाली मिट्टी में प्रजनन और फायदेमंद सूक्ष्म जीवों के विकास करने को प्रोत्साहित करता है। यह फसल रोग तथा फसल के हानिकारक कीटाणुओं से लड़ने में भी मदद करता है। इको हरियाली का उपयोग सभी प्रकार की फसलों पर किया जा सकता है। इको हरियाली का अन्य फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स के साथ मिलाकर भी उपयोग किया जा सकता है। आप इसे स्प्रे में या किसी फर्टिलाइजर के साथ मिलाकर भी बुरकाव कर सकते हैं। इको हरियाली का 2.5 ग्राम 1 लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे करें या फिर 500 ग्राम 1 एकड़ की दर से मिट्टी या फर्टिलाइजर्स के साथ मिलाकर फसलों में बुरकाव करें। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.asclepiuswellness